जी डॉक्टर साहब, इन दिनों भीषण ठंड का प्रकोप है, तो बच्चों को में क्या क्या बीमारियां उत्पन्न हो रही हैं और इससे बचाव के क्या उपाय हैं? बच्चों को हमें ठंड से बचाने के लिए बहुत सारे उपाय हैं। जैसे कि बच्चे एक गर्म कमरे में ना रूम हीटर हो तो और अच्छा रहेगा, लेकिन वेंटिलेशन बना रहना चाहिए, और मफलर, टोपे और इसकी व्यवस्था भी होनी चाहिए। और अगर बच्चे या बूढ़े कोई भी हों और ठंड से बच के रहेंगे तो उनको कोल्ड के प्रति उनमें लंग्स में इन्फेक्शन के चांसेस कम हो जाते हैं, क्योंकि जो वायरल होता है इन्फेक्शन जो होता है वो कोल्ड के प्रति उसकी ससेप्टिबिलिटी बढ़ जाती है। जैसे कि मान लीजिए लंग्स में निमोनिया हो रहा है, पेरिटोनाइटिस, लंग्स की जो मेम्ब्रेन होती है प्लूरल मेम्ब्रेन, तो उसमें प्लूरिसी के चांसेस हो जाते हैं। इसी तरह से कॉमन कोल्ड हो जाता है, इन्फ्लुएंजा के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो धीरे धीरे अब कोरोना के भी चांसेस धीरे धीरे मतलब आने की संभावना हो रही है, तो उससे भी बचने के लिए हमें ठंड से बचना है और इन चीज़ों का हम ध्यान रख सकते हैं। और साथ साथ में बच्चों को हम अच्छे से अच्छा न्यूट्रिशन, पोषक तत्व, हरी सब्जियां, थोड़े बहुत अगर हो सके तो फल वगैरह भी, अगर बड़े बच्चे हों तो उनको भी देना चाहिए ताकि उनकी इम्यूनिटी बढ़े। हाँ बिल्कुल, एडवर्स इफेक्ट हेल्थ में पड़ता है, क्योंकि ऑक्सीजन कंटिन्यूस रूम में उनकी सप्लाई होनी चाहिए, वेंटिलेशन प्रॉपरली होना चाहिए, ताकि अगर हमने कोई अंगीठी वगैरह भी कुछ जला ली है तो उसमें कार्बन मोनोऑक्साइड डेवलप हो जाती है, जो कि ब्लड के हीमोग्लोबिन के साथ बहुत उसकी एफिनिटी बहुत तेज़ होती है। तो इस कारण से फिर ऑक्सीजन डिफिशियंसी और CO2 ब्लड में बढ़ जाती है, जिसके कारण से दिक्कत है, रिस्पायरेटरी डिस्ट्रेस हो सकता है। इसलिए ये चीज़ें हमें बिल्कुल नहीं करनी चाहिए। और पैसिव स्मोकिंग से भी बच्चों को बचा के रखना है, ताकि कोई वहाँ पर धूम्रपान वगैरह ना करे। ये सारी चीज़ें हैं। बंद कमरे में धूम्रपान करने से क्या दुष्प्रभाव पड़ेगा? बंद कमरे में धूम्रपान नहीं करना चाहिए, क्योंकि इसमें पैसिव स्मोकिंग से लंग्स में कार्बन मोनोऑक्साइड और जो हार्मफुल इफेक्ट होता है सिगरेट स्मोकिंग से केमिकल्स निकलते हैं, बेंजोपायरिन वगैरह, वो हार्मफुल इफेक्ट लंग्स में बच्चों को कर सकते हैं, इसलिए इनसे बच के रहना चाहिए। तो पीने वाले से ज़्यादा नुकसान उसको सूंघने वाले को रहेगा? पैसिव स्मोकिंग और स्मोकिंग दोनों ही अच्छी चीज़ नहीं है, इसलिए दोनों से बचें तो ज़्यादा बेटर है। बच्चों में इन दिनों क्या क्या बीमारियां देखने को मिल रही है डॉक्टर साहब? बच्चों में इस समय न्यूमोनिया है, ब्रोंकाइटिस है, कफ है, कॉमन कोल्ड है, ये कभी कभी मतलब जॉन्डिस भी देखने को मिल रहा है इस समय, और डिहाइड्रेशन की समस्या, डायरिया की समस्या भी थोड़ी देखने में आ रही है। सर्दी की वजह से बच्चों में सबसे कॉमन जो बीमारी है वो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन है। जो सांस लेने का आपका सिस्टम है उसमें इन्फेक्शन, रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन का रिस्क रहता है। उसके लिए बचाव के लिए आप जो है तो बच्चों को भरपूर पोषण दें, पोषण उनका जो है खाने पीने का ध्यान रखें। बच्चों को जो घर में इंडोर पोल्यूशन है, अंगीठी पे खाना बन रहा है, कमरा बंद है बिल्कुल, या कोई पैसिव स्मोकिंग है, घर का कोई बड़ा आदमी धूम्रपान कर रहा है, तो उन चीज़ों को हमें उनसे बचाना है बच्चों को। घर में अगर किसी बड़े को सर्दी, खांसी, जुकाम है तो आपको उनको बच्चों से दूर रखना है। ठीक है, पोषण अच्छा रहेगा, बच्चों का न्यूट्रिशन पे ध्यान देना है, फल सब्जियां सारी खाएं, ठीक है, नहीं नहाने धोने का ध्यान रखें, साफ सफाई का ध्यान रखें, तो बच्चे जो है सर्दी से बचे रहेंगे। डॉक्टर साहब, जैसा सर्दी में कमरों को बंद कर लिया जाता है और उसमें स्मोकिंग वगैरह लोग करते हैं, तो उसमें बच्चों पे क्या दुष्प्रभाव पड़ता है? बहुत ही जो है बुरा असर पड़ता है। पैसिव स्मोकिंग हुई, नॉन वेंटिलेटेड रूम्स है आपके, तो उनमें बच्चों को इन्फेक्शन का रिस्क बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। स्पेशली जो छोटे बच्चे होते हैं, न्यूबॉर्न हैं, कुछ 2 साल तक के बच्चे हैं, तो उनको क्योंकि बाहर निकल नहीं पाते तो उनको जो है इन्फेक्शन का रिस्क बढ़ जाता है, खासकर रेस्पिरेटरी लंग इन्फेक्शन का रिस्क। तो पैसिव स्मोकिंग से बचाना है, इंडोर एयर पोल्यूशन से बचाना है, कपड़ों का इंतजाम रखना है, और
खाने पीने का बच्चों का शाकाहारी जो फल है सब्जियां हैं, अपन सब चीज़ों का